Swear it's been 700 degrees in here since you came in. I could swear that this. Hello guys, welcome back to Fun with Sanaya and to a brand new episode of Shop at Ikea. शॉप एट IKEA मेरे चैनल पर एक सीरीज़ है जिनमें मैं IKEA प्रोडक्ट रिव्यूज़, मैंने अंडर 250 रुपीज़ हॉल शेयर किया है, IKEA का पूरा सोफ़ा कलेक्शन शेयर किया है. मेक श्योर यू चेक द प्रीवियस एपिसोड्स आउट एंड ऑल्सो डू लेट मी नो अगर आप चाहते हो मैं IKEA की रग कलेक्शन पे एक वीडियो बनाऊँ. लेट मी नो इन द कमेंट सेक्शन बिलो. FYI ये वीडियो शूट हुआ था लॉकडाउन स्टार्ट होने से पहले. जो रीसेंट लॉकडाउन हुआ है उससे पहले. आई एम नॉट रियली स्टेपिंग आउट उतना, जस्ट लेटिंग यू नो. लेट्स गेट स्टार्टेड नाउ. ओके नाउ दिस इज़ द एंट्रेंस ऑफ प्लांट एंड पॉटरी सेक्शन. हर चीज़ के लिए ऐसे अलग सेपरेट सेक्शंस बने हुए हैं. शॉपिंग करने में बहुत आसानी होती है इससे. सोफ़ाज़ का अलग सेक्शन, प्लांट एंड पॉटरी का अलग, बेड्स का अलग. ये प्लांट एंड पॉटरी के एंट्रेंस पे आप देखोगे ज़्यादातर कई बार ये लोग एक प्लांट और एक पॉट कंबाइन करके रखते हैं. सो जब ये कॉम्बिनेशंस में ऐसे चीज़ें रखते हैं, समटाइम्स जैसे आपको कोई प्लांट पसंद आया बट आपको पता नहीं है कौन सा पॉट इसके साथ जाएगा, बट जब आप प्रोडक्ट को यहाँ कंबाइन देखते हो यू रियली लाइक इट एंड यू बाय बोथ ऑफ देम. जस्ट सेव्स अ लॉट ऑफ टाइम एंड एफर्ट. नाउ प्लांट एंड पॉटरी सेक्शन में सबसे पहले आप देखोगे काफ़ी सारे आर्टिफिशियल प्लांट्स. यहाँ पर आपको हर साइज़ के आर्टिफिशियल प्लांट्स मिल जाते हैं, बड़े से लेकर छोटे तक. मुझे बहुत अच्छे लगते हैं छोटे आर्टिफिशियल प्लांट्स. मेरे पास इनके पास से आर्टिफिशियल प्लांट्स है, रियल प्लांट्स है और प्लांट पॉट्स भी है. ट्रस्ट मी ऑन दिस, द क्वालिटी इज़ वेरी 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 गुड. सो बड़े प्लांट्स अगर आप चाहो काफ़ी सारी वैरायटी उनमें भी मिल जाती है. जैसे आपका जो स्पेस है जहाँ आप ऐड करना चाह रहे हो उसकी जो वाइब है यू कैन सेलेक्ट अकॉर्डिंगली. अभी आप देख रहे हो छोटे प्लांट्स हैं. नाउ आई रियली लव इनमें जो छोटे प्लांट्स है. हैव दिस वन एंड माई एब्सोल्यूट फेवरेट आई टेल यू इज़ दिस वन. इसका जो है प्राइस है 399 रुपीज़ आई गेस. ओके यस इट इज़ 399 रुपीज़. वाइट कलर के पॉट में डालोगे अगर आप इस प्लांट को, ये बहुत ही प्रिटी लगता है. आई जस्ट ऐड अ पिक्चर हियर कि मेरे पास ये प्लांट है तो ये कैसा लगता है. इट मेक्स द स्पेस लुक वेरी ब्यूटिफुल. नाउ आपको ऐसे छोटे छोटे बिल्कुल टाइनी प्लांट्स भी मिल जाते हैं. आई ऑल्सो हैव दीज. नाउ मुझे ये छोटे टाइनी प्लांट्स बहुत अच्छे लगते हैं टू डेकोरेट स्पेसेस लाइक माई वॉशरूम्स. सो जैसे मेरे को वॉश बेसिन चाहिए कि थोड़ा नीट एंड टाइडी लगे, डेकोरेटेड लगे, बट आई कैंट रियली ऐड अ लॉट ऑफ स्टफ बिकॉज वॉश बेसिन है राइट. आई ऐड लाइक अ लिटिल टाइनी प्लांट एंड इट लुक्स रियली गुड. Okay, now exactly opposite to the artificial plants का section, you will see real plants का section and the pots का section. I absolutely love IKEA के real plants. मेरे balcony में 90% जो real plants है वो IKEA से ही है. मुझे बेस्ट बात लगती है यहाँ से प्लांट्स ख़रीदने की कि मैं पॉट्स भी लगा के देख सकती हूँ कौन सा अच्छा लग रहा है और मैं वैसे ही लेती हूँ हमेशा. आई लव्ड दिस येलो फ्लावर प्लांट. मैंने कभी एक्चुअली नर्सरी से जाके प्लांट नहीं खरीदे तो आई डोंट नो उनका प्राइस क्या होता है वहाँ पर. आई गॉट दिस वन फॉर 139 रुपीज़. ना यू गाइज लेट मी नो 139 रुपीज़ फॉर दैट येलो फ्लावर प्लांट इज़ अ डिसेंट प्राइस या फिर ओवर प्राइस्ड है. पॉट्स का सेक्शन जो है कॉर्नर में लगा है, वॉल्स की साइड पॉट्स लगे हैं, सेंटर में प्लांट्स होते हैं. नाउ ऑलवेज आई डू दिस थिंग कि मैं पॉट्स में प्लांट को लगा के देखती हूँ. जो पॉट सबसे अच्छा लगता है प्लांट के साथ मैं वही पॉट्स लेती हूँ. आपको इसके साथ वैसे पॉट्स मिलते हैं, आप चाहो ऐसे ही भी रख सकते हो, बट आई रियली लाइक कि मैं अपनी बालकनी में कलरफुल पॉट्स ऐड करूँ प्लांट्स के साथ. मुझे बहुत अच्छे लगते हैं तो आई ऑलवेज बाय मेरा प्लांट और पॉट एक साथ यहाँ से. आई रियली वॉन्ट टू ऐड द स्नेक प्लांट. अगली बार जब मैं जाऊँगी तो आई रियली गेट द स्नेक प्लांट. ओके नाउ अबाउट द प्लांट्स. मैं स्पेशली इस बार जब IKEA गई थी मैं स्पेशली सिर्फ प्लांट्स लेने ही गई थी तो मैंने बहुत सारे आर्टिफिशियल और रियल प्लांट्स लिए हैं. उसका हॉल भी आप देखोगे जल्द ही चैनल पे. तो मेक श्योर यू सब्सक्राइब एंड हिट दैट बेल नोटिफिकेशन ताकि आपको जो भी मैं हॉल्स डालूँ उसके नोटिफिकेशन मिल जाएँ. सो आई एब्सोल्युटली लव द पाम प्लांट्स हियर. मेरे पास दो हैं. वन वाज फॉर 499 रुपीज़ एंड वन वाज फॉर 299 रुपीज़ जो मीडियम साइज़ का था. आई एम गोना ट्राई एडिंग पिक्चर्स ऑन प्लांट्स के. यू गाइज डू लेट मी नो अगर वो ओवर प्राइज्ड है या डिसेंट है, उनका प्राइस डिसेंट इनफ है. सो इफ़ यू लेट मी नो नेक्स्ट टाइम अगर ओवर प्राइज्ड है तो आई विल गो एंड बाय देम फ्रॉम अ नर्सरी. और उसके अलावा नाउ नेक्स्ट थिंग यू विल सी इज़ आर्टिफिशियल प्लांट्स में यू विल सी आर्टिफिशियल फ्लावर्स. सो
बंच में नहीं होते, एक एक फ्लावर सेपरेटली होता है। आप चाहो तो अपनी मर्ज़ी से अलग अलग फ्लावर्स पिक करके अपना एक बंच बना सकते हो और एक अच्छे से ग्लास वाज में डाल सकते हो। काफ़ी प्रिटी ग्लास वाजेस भी आपको मिल जाते हैं यहाँ पे। I took a bunch of flowers. Each one costed me somewhere around 49 rupees, I guess. It was all the same color. I'll try adding a picture so that you know. So that's it. We are almost done with the plant and pottery section. इसके बाद आप देखोगे you have like real big artificial flowers. If you can see it, white roses, red roses, sunflowers, and lilies. I absolutely love them, but doesn't really go with my space, so I didn't get them. And yeah guys, I will try adding a link IKEA की site का description में. You can buy things from there, and also IKEA have recently launched the application, so you can buy stuff from there too. Okay, so here we are done with the plant and pottery का section. Right next to is a glass vase section. I'm just letting you know because यहाँ पर काफ़ी अच्छे glass vases मिलते हैं, tea light holders मिलते हैं. अगर आप कुछ आर्टिफिशियल फ्लावर्स पिक करते हो जिसे आप ग्लास वाज में लगाना चाह रहे हो, आप यहाँ से ले सकते हो. And apart from that, yeah, make sure you hit that like button, subscribe, and I'm gonna soon put up the video जो भी सामान मैंने यहाँ से ख़रीदा था इस बार plants और pottery collection में से. And also do let me know if you guys are liking the Shop at IKEA का series. Bye bye for now.